जो मेरी अगली रेसिपी के लिए जो आइटम चाहिए वो है ये आंवला। ये आंवला मुझे बहुत अच्छी क्वालिटी का यहाँ नहीं मिला है, बट इट्स ओके, मेरा काम इससे चल जाएगा क्योंकि मुझे इसका केवल जूस चाहिए। और सेम अगर 2 आंवले हैं तो उतना ही लगभग उतना ही जूस मेरे को अदरक का चाहिए। और ये कुछ घर की पिसी हुई काली मिर्च है, एंड ये सेंधा नमक है जिसको हिमालयन सॉल्ट भी बोलते हैं। उसके लिए मैं ये छोटा वाला कद्दूकस ले लेती हूँ, और एक मुझे ये तड़का पैन चाहिए होगा जिसमें मैं ये दवा बनाऊँगी। ये मेरा अदरक है, इसको अच्छे से इसका रस निकाल दें। देखिए मेरा जो रस है आंवला और अदरक का, ये निकल के तैयार है। अभी हम इसको भी नहीं फेंकेंगे, इससे भी मैं आपको एक मेडिसिन बना के दिखाऊंगी। इसको हम साइड में रखते हैं। अदरक का रस ये एकदम रेडी है। अब इसमें हम क्या करेंगे, ये ताजी घर की कुटी हुई काली मिर्च है, इतनी क्वांटिटी, बस थोड़ी सी क्वांटिटी इसकी इसमें डालेंगे। इसे पिंक सॉल्ट भी बोलते हैं, हिमालयन सॉल्ट या पिंक सॉल्ट, ये भी एकदम थोड़ा सा डालेंगे। जो हनी है, कोई भी हनी आप ले सकते हैं, ये 2 चम्मच भर के डालेंगे। ये एकदम बन के रेडी है। चलिए इसको हम निकाल लेते हैं। सिरप बनके एकदम रेडी है। ये आप डेली रात को सोने से पहले 1 चम्मच लीजिए। एक जन के लिए इतनी खुराक इसकी काफ़ी है।